हेलो फ्रेंड्स, आज के मैं इस वीडियो में बात करने वाले हैं एमरोडिल सिरप के बारे में, जो कि खांसी बलगम खांसी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद सिरप है। तो आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं एमरोडिल सिरप के बारे में। इसके क्या कॉम्पोजिशन है, कॉम्पोजिशनों का क्या काम है, एमरोडिल सिरप से क्या बेनिफिट होते हैं, किस पर्पज़ में यूज़ करना चाहिए, इसका क्या यूज़ करने का सही तरीका क्या है, इसका क्या डोज होना चाहिए और इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और इस सिरप को किसको नहीं देना चाहिए, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं एमरोडिल एस सिरप के बारे में, जो कि एरिस्टो कंपनी की बनाई हुई सिरप है और यह 100 ml के पैक में आती है। और एमआरपी की बात करें तो इसकी एमआरपी 19 रुपये है और यह आपके पास के मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगी। काफ़ी सस्ती दवा है, काफ़ी अच्छी भी है। अब हम बात करते हैं इसके कॉम्पोजिशन। तो इसमें दो इम्पॉर्टेंट कॉम्पोजिशन है, दोनों ही कॉम्बिनेशन सॉल्ट सही हैं, काफ़ी अच्छे हैं। अब हम बात करें इनका काम क्या है। पहला सॉल्ट जो कि अम्ब्रोक्सोल, यह ब्रोंकाइटिस और खांसी को दूर करने के लिए काफ़ी यूज़फुल सॉल्ट है। यह म्यूकस को पतला करके कफ को निकालने का काम करता है, जिससे बलगम की शिकायत दूर होती है। अब हम बात करें दूसरा सॉल्ट जो कि सल्ब्यूटामोल, यह खांसी, अस्थमा, सांस लेने में दिक्कत हो, उन सभी प्रॉब्लमों में काफ़ी कारगर फॉर्मूला है। अब हम बात करें एमरोडिल सिरप को किस पर्पज़ में यूज़ कर सकते हैं। तो आप इसे ब्रोंकाइटिस, खांसी हो, सूखी खांसी हो, बलगम हो, उन सभी प्रॉब्लम में काफ़ी फ़ायदेमंद है। अब हम बात करते हैं यूज़। तो इसे आप आधा गिलास पानी, गर्म पानी में आप इसे ले सकते हैं, ज़्यादा फ़ायदेमंद के लिए। अब हम बात करें इसका डोज। तो इसको बच्चे को देना है 2 से 5 साल के लिए, तो आप इसे हाफ चम्मच दें। अगर कोई बड़े हैं, एडल्ट हैं, तो उन्हें 10 ml दे सकते हैं। अब हम बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट। तो इसके लेने से काफ़ी कम साइड इफ़ेक्ट है। अगर आप ज़्यादा दिनों तक, लंबे समय तक लेते हैं तो आपको इसकी आदत भी पड़ सकती है और ये काफ़ी ख़तरनाक हो सकता है आपके लिए। अब हम बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट, तो आपको कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, हेडेक हो सकती है, नींद ज़्यादा आ सकता है, ये इस तरीके के साइड इफ़ेक्ट हैं इसके। अगर आपको इनमें से कोई सा भी प्रॉब्लम दिखे तो आप इसे डॉक्टर से कंसल्ट करके बात करें। अब बात करें इसके, आप यूज़ करने से पहले भी आप इसे डॉक्टर से कंसल्ट करके ही आप इस सिरप को लें, ऐसे आप ना लें। हम बात करें ये सिरप किसको नहीं लेनी चाहिए। तो यह प्रेगनेंसी में नहीं लेनी चाहिए, किडनी पेशेंट नहीं लेना चाहिए, हार्ट अटैक या हार्ट वाले मरीज इस सिरप को ना लें, या कोई थायराइड की बीमारी है आपको, थायराइड की बीमारी में आप इस सिरप का यूज़ ना करें। तो यह थी